ये आज मैंने मंगवाया है टूर बैग। ये ब्राउन कलर का है, ये मैंने फ्लिपकार्ट से मंगवाया है। और ये बैग देखिए ऐसा है, इसको मैंने अनबॉक्स कर लिया है। ये मुझे सिर्फ 329 रुपीज में पड़ा। ये बहुत अफोर्डेबल है, इसकी क्वालिटी है। चलिए इसकी क्वालिटी देखते हैं। तो इसका फैब्रिक तो बहुत अच्छा है, देख आप जैसा कि देख सकते हैं। और इसमें हमें 2 व्हील्स भी दिए हैं इसको चलाने के लिए। एंड अब बैग्स में बात आती है चेन्स की। अब बैग की चेन सही हो तो बात ही बनी। तो इसकी चेन की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। ओवरऑल इसमें हमें 4 चेन मिलती हैं, 4 पॉकेट्स है इसमें। तो ये जो मेन पॉकेट है ये बहुत बढ़िया है। और इस बैग की एक स्पेशल बात है, ये स्पेशली वाटरप्रूफ है। तो ये बहुत अच्छी बात लगी मुझे। तो ये था हमारा वीडियो। तो बताइए कैसा लगा, शेयर, लाइक एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। ऐसे